बहुत ज्यादा प्यारे अकवाल जनी जो आपकी जिंदगी बदल दें आप ये वीडियो देखकर अंदाजा लगा सकते हैं दुनिया में सबसे ज्यादा मुतमिन लोग वो हैं जो अपने मामलात अल्लाह के सुपर्द कर देते हैं जब कोई उम्मीद ना हो तब ज्यादा यकीन से मांगो क्योंकि मुआजे अल्लाह की शान है नमाज पढ़ा करें ये हमारे नबी मोहम्मद वसल्लम की आंखों की ठंडक है जिंदगी में एक कुलिया बना ले कुछ भी बन जाइए मगर बेफैद इंसान न बने क्योंकि दरख्त जब बेफैद हो जाए तो चूल्हे में झोंक दिया जाता है जब किसी जरूरतमंद की आवाज तुम तक पहुंचे तो अल्लाह का शुक्र अदा करो कि उसने अपने बंदे की मदद के लिए तुम्हें वसीला बनाया आपके वो अल्फाज तोहफा हैं जो दूसरों को आगे बढ़ने का हौसला देते हैं जब तुम्हारे दिल में किसी के लिए नफरत पैदा होने लगे तो फौरन उसकी अच्छाई को याद करो आए अल्लाह हमारे बुरे हालात को अच्छे हालात में बदल दे आमीन रिश्तों में मुखलिस रहें। ता रिश्तों को जिया जाए ना के बर्दाश्त किया जाए बंदा ही बंदे को मारे बंदा ही बंदे से हारे बंदे ही बंदू के प्यारे बंदे ही बंदू के सहारे अल्लाह का खौफ दिल में हो तो लोगों के मामले में दिल खुद ब खुद डरता है मैं इंसान हूँ नहीं समझ सकता तेरी मसलहत तू मेरा रब है मेरी मुश्किलें आसान कर दे और फिर सब्र की मंजिल तो वही तय करते हैं जिनमें यकीन करने का हौसला हो अनजान लोगों में अपने आप को तराशे बिना जगह बनाना मुश्किल होता है सर उठाकर रब से न मिलने वाली चीजों का तकाजा करने से पहले सर झुका कर रब से मिलने वाली नेमतू का शुक्र तो अदा कर ले या अल्लाह तू हम पर रहम फरमा आमीन तजल नार थी या नूर ना तुम समझे ना हम समझे जला क्यों कार्य को हुए दूर ना तुम समझे ना हम समझे वो शाही रंग से भी है नजदीक ये कुरान कहता है है शाही राग से कितनी दूर ना तुम समझे ना हम समझे मालानारुमी तज अय्याल्लाह हमारी नादानी ना फरमानियों और गुनाहों को माफ फरमा हमारी परेशानियों को दूर फरमा हसदू के हसद और शैतान के शर से बचा दिल सुकून और अपनी मोहब्बत अता फरमा और तमाम बीमारों को शिफाए कामला अता फरमा आमीन सुम्मा आमीन अगर मुश्किलात में तुम अल्लाह की तरफ लौट आओ तो अल्हम्दुलिल्लाह कहो सब्र रखो हर चीज आसान होने से पहले मुश्किल ही होती है उम्मीद आधी जिंदगी है और मायूसी आधी मौत है सबसे बड़ी सुल्तनत अपने नफ्स का हुक्मरान होना है सबसे बड़ी जंग तन्हा बैठे शख्स का अपने ख्यालात से लड़ना है